अभी हम लोग मिट्टू को खाना खिलाने वाले हैं। ये मिट्टू वो कोने में क्यों जाके बैठ जाता है? मिट्टू आ जाओ सोने। वो कोने में जाके बैठ जाता है। मिट्टू आ जाओ बैल बेटे, आ जाओ खा लो। इसको आपने खिला दिया? नहीं, उसकी हड्डियां आपको लोग गंदे बच्चे नहीं बनते, हम बच्चे बनते हम। रायान बेटे छोड़ दे, गंदे बच्चे रायान को खिला दे बाकी। अच्छा चलो जाओ सो जाओ, बालों का हाल देखो। चलो मेरे छोले बच्चे, ये मेरा छोटा बच्चा। 2 कम थे। ये तीसरा हमारा बेबी है, ये हमारा तीसरा बेबी है। ये इसके लिए हम लकड़ी का वो बुरादा लाए हैं, उसमें इसको रखेंगे ताकि ये नरम नरम जगह इसकी बनी रहे और ये सुकून से रहे। ये इसका नेस्ट हमने बनाया है ऐसे। चल शाबाश, अभी तो बैठ जाओ आराम से। उसको बाहर निकाल कर बोल रहा है। क्या बात है, अच्छे से जल्दी से भले भले हो जाओ तुम अब, ठीक है? ओके। मम्मा जी मैंने एक YouTube चैनल देखा है ना, ये आपको कुछ भी नहीं कहेगा, ये बिल्कुल छोटा चले बेबी मम्मा है। अब हाथ लगाए, इसे है नहीं है चीज। इसको प्यार करेंगी जितना ज्यादा ये आपके साथ उतना अटैच होगा इसे से। आप लोग करें ना, हम लोग कर लेंगे। तो इसको खाना भी खिलाएंगे सीढ़ी लैक। अब कल सुबह सो के उठेंगे तो फिर खिलाएंगे इसको और खाना, और फिर हम इसको बाइल निकालेंगे, इधर थोड़ा थोड़ा घुमा पिला के लेगा ये। बिल्कुल बिल्कुल। जहाँ पे पोतियाँ कलेगा थोड़ी थोड़ी सी। माहीन और रायान फिर टिश्यू लेके पीछे पीछे भागेंगे। बाबा तुम्हारा मिट्टू में बाबा क्यों करेंगे भाई? तो लाया, मिट्टू तुम्हारा है ये। लाया तो मैं हूँ, लेकिन आपने इसकी केयर करनी है ना। देख रहे सुन रहे। डेज के बाद फिर ईयर का होगा, फिर मंथ का होगा ना। अब इसके ऊपर एक कपड़ा रखना है, इसके ऊपर कपड़ा डाल के क्यों? इसको हवा ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए, इसको हीट चाहिए। अभी ये छोटा बेबी है, इसको हीट चाहिए होती है। तुम लोगों के ऊपर भी रात को कपड़े डालते हैं, अब इसके ऊपर भी कपड़े डालने पड़ेंगे। हमारे ऊपर तो चादर डालते हैं रात को ताकि हमें ठंड ना लगे। हाँ अब इसके ऊपर भी डालनी पड़ेगी चादर।